की जगह कोई और आ गया रे, बचाओ बचाओ। हमारा तबले का एक आदमी लापता है। चिंता मत करो, वो आ जाएगा। यही आसपास किसी काम पे गया होगा। हाँ, वो लौट आएगा। चलो इधर ढूंढते हैं। हाँ, वो पास में ही होगा। आप सही समय पर आकर हमें बचा लिया। आप ना होते तो वो हाथियों का झुंड मुझे मार ही डालता। धन्यवाद, आप बहुत अच्छे हैं। तुम कहाँ से आए हो? मैं तो यहीं का हूँ। यहाँ का तो नहीं लगता। कौन हो तुम? मैं एक यात्री हूँ, भटक गया। ठीक है, मेरे साथ आओ। मेरा नाम मोंकेश। मैं वर्तमान से टाइम ट्रेवल करके आया हूँ। मैं आप लोगों का ही भविष्य हूँ। भविष्य में भी हम बंदर ही है। कुछ परिवर्तन नहीं हुआ। हाँ, कुछ नहीं बदला। ऐसा नहीं दोस्तों, परिवर्तन हुआ है। कुछ हमारा जैसा बंदर ही रह गया और कुछ तो इंसान बनकर हैवान बन चुका है। उससे अच्छा तो हम बंदर ही सही है।